अरे मैं बोल रहा हूँ मुझे ब्रश नहीं करना है। करेगा क्यों नहीं, सोते हो तो तुम्हारे दांत बहुत स्मेल करता है। मैं नहीं सोने वाला आज तुम्हारे पास, कल पता नहीं क्या दो। चुप रहो। अब चलो खाने का टाइम हो गया। अरे अरे छोटी नहीं, ये क्या किया? अब क्या खाऊं मैं? अरे ये नूडल्स नहीं है जो पानी में मिला दिया तुमने। अरे टॉमी तुम भी अरे छोटी धीरे करो, मुझे डर लगता है, ऐसा मत करो। तुम दोनों ने बहुत शैतानी की आज, अब मार खाओगे। नहीं मैं छोटी को मार खाने नहीं दूंगा पापा, आप मुझे मार लो। अब तू ही मार खाएगा। मत मारो ना पापा इसको भी। अगर मार खाने से बचना है तो लाइक सब्सक्राइब के लिए बोलो। अरे कर दो गाइस जल्दी से।